हाय दोस्त, आई होप कि आप लोग ठंड अभी काफ़ी इंजॉय कर रहे होंगे। ये दिसंबर की सर्दी है। तो अभी फ़िलहाल मैं बात कर रहा हूँ दिल्ली के मौसम पे। अभी दिल्ली का मौसम बहुत काफ़ी खूबसूरत बन चुकी है, एक सुहाना मौसम। अभी जिससे ठंड भी है और बारिश भी 3 से 4 दिन से अभी काफ़ी हो रही है दिल्ली में बारिश। तो अभी जस्ट मैं ऐसे पोएट्री पढ़ रहा था, हिंदी पोएट्री तो कुछ बातें याद आ गई, कुछ पंक्तियाँ याद आ गई हमारे दिमाग में। तो मैं चाहूँगा कि मैं आपके साथ थोड़ा शेयर करूँ, इस पंक्ति को सुनाऊँ मैं दिल्ली के मौसम पे। तो पंक्ति कुछ इस तरह से है दोस्त। ठंडा मौसम हल्की बारिश, ठंडा मौसम हल्की बारिश, हाथ में उसका हाथ था, चंद कदम हम चले थे साथ, आँख खुली तो ख्वाब था।